Yes, students, before vacation, summer vacation, you have done till Jallianwala Bagh incident. And you know it very well that after Jallianwala Bagh incident, Gandhiji decided to call back Satyagraha movement. After Jallianwala Bagh incident, there was violence in whole of India because whole India was shocked due to this incident and there was violence. People attacked the official buildings and they burnt British goods in heap. They boycotted the British goods and liquor shops were picked up. British also used harsh methods to snub these people. Satyagrahis were forced to rub their noses. And they had to crawl in the streets of Amritsar. They had to do salam to all sahibs. Sahibs, yahan pe meaning hai British. So this all happened after Jallianwala Bagh incident. Learn it. You have done till Jallianwala Bagh. After Jallianwala Bagh, aap ye bhi kahoge ki there were strikes in whole of India. Whole India was shocked due to this incident and there were strikes in whole of India due to Jallianwala Bagh incident. People boycotted the jo strikes mein hota hai, people boycotted the British goods, they burnt British goods in heap. Liquor shops, jo wine ki hoti hai, liquor shops were picked up. Logon ne unki entry band kar di. Picked up means ban the entry of the place. Kisi jagah ki entry band kar dena. Log bahar baith gaye dharne pe. Liquor shops were picked up. And picket ka meaning paper mein pooch lete hote hai, to ban the entry of the place. ठीक है, तो लीकर शॉप्स वर पिक्टेड अप एंड पीपल टर्न्ड वायलेंट. सो ब्रिटिश यूज्ड हार्श मेथड्स टू स्नब दीज पीपल. सत्याग्रहीज वर फोर्स्ड टू रब देयर नोजेस. दे हैड टू क्रॉल इन द स्ट्रीट्स ऑफ अमृतसर. दे हैड टू डू सलाम टू ऑल साहिब. साहिब कौन है यहाँ पे? ब्रिटिश. सो दिस ऑल हैपेंड आफ्टर जलियांवाला बाग इंसिडेंट. And Gandhiji called back his Satyagraha movement. And why Gandhiji called back this movement? Satyagraha movement was not a mass movement. Ye bhi paper mein pooch sakte hain. Why Gandhiji called back his Satyagraha movement? It was not a mass movement. Theek hai? And it was limited to the areas where Gandhiji visited. In other parts of India, people didn't know about this movement. So that's when Gandhiji was against violence. And there was violence. People turned violent. So he decided to call back this movement. Now he decided to launch mass movement. And this time Gandhiji wanted to join hands with Muslims. Ab kaun si movement aayi after Jallianwala Bagh incident? Non-cooperation movement. Baad mein ye ban gayi non-cooperation khilafat movement. No, Gandhiji wanted to launch non-cooperation movement and wanted to make it mass movement. इसे मास मूवमेंट बनाना चाहते थे. सो दिस ऑल हैपेंड आफ्टर जलियांवाला बाग इंसिडेंट. नाउ इज इट क्लियर व्हाट हैपेंड आफ्टर जलियांवाला बाग इंसिडेंट? स्ट्राइक्स हुई. जो जो स्ट्राइक्स में हुआ आप वो बताओगे. एंड देन विच मूवमेंट वाज कॉल्ड बैक बाय महात्मा गांधी आफ्टर जलियांवाला बाग इंसिडेंट? सत्याग्रह मूवमेंट. व्हाई ही कॉल्ड बैक दिस मूवमेंट? क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड इन द पेपर. व्हाई गांधी जी कॉल्ड सत्याग्रह मूवमेंट? यू नो द रीजंस. फर्स्ट इज आप बताओगे कि दिस मूवमेंट वॉज लिमिटेड टू फ्यू एरियाज इन अदर पार्ट्स ऑफ इंडिया वेयर गांधीजी विजिटेड. इन अदर पार्ट्स ऑफ इंडिया पीपल डिड नॉट नो अबाउट दिस मूवमेंट. और साथ में आप ये बता दो कि दिस वॉज नॉट अ मास मूवमेंट एंड पीपल टर्न्ड वायलेंट. सो गांधी जी डिसाइडेड टू कॉल बैक दिस मूवमेंट एंड नाउ ही वॉन्टेड टू लॉन्च मास मूवमेंट. मास मूवमेंट एंड दिस टाइम ही डिसाइडेड टू लॉन्च non-cooperation movement after Satyagraha movement. Non-cooperation movement was launched and Gandhiji wanted to make it mass movement. One more question, which movement was called back by Mahatma Gandhi after Jallianwala Bagh incident? So that is Satyagraha. Which movement was launched by Mahatma Gandhi after Jallianwala Bagh incident? So that is non-cooperation movement. Theek hai, itna aapko yaad ho gaya hoga. Next, अब आगे नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जो कि बाद में बन गई नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट. व्हेन मुस्लिम ज्वाइन तो ये मूवमेंट बन गई नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट. नॉन कोऑपरेशन
खिलाफत मूवमेंट हम इकट्ठा ही करेंगे, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। फर्स्ट ऑफ ऑल आप बताओगे मीनिंग, फर्स्ट आपका नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, राइट नोट ऑन नॉन कॉपरेशन मूवमेंट आता है तो आपका फर्स्ट हेडिंग बनेगा मीनिंग। मीनिंग ऑफ दिस मूवमेंट वॉज नॉट टू कॉपरेट ब्रिटिश। इन दिस मूवमेंट गांधी जी आस्क्ड इंडियंस नॉट टू कॉपरेट ब्रिटिश। मीनिंग क्या, नॉट टू कॉपरेट ब्रिटिश। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट अगर पेपर में आता है तो व्हाट टू राइट, फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल राइट मीनिंग। इन दिस यू विल राइट मीनिंग ऑफ दिस मूवमेंट वॉज नॉट टू कॉपरेट ब्रिटिश। गांधी जी रोट बुक हिंद स्वराज, नेम ऑफ द बुक हिंद स्वराज। विच बुक वॉज रिटन बाय महात्मा गांधी, हिंद स्वराज। एंड इन 1909 लर्न इट, गांधी जी रोट बुक हिंद स्वराज इन 1909 एंड इन दैट बुक ही आस्क्ड इंडियंस, ही गेव मैसेज that if Indians stopped cooperating British, British rule would automatically come to an end. Gandhi ji wrote book Hind Swaraj in which year, in 1909, and he gave an idea in that book that if Indians stopped cooperating British, British rule would automatically come to an end. Question kis form mein aata hai, which book was written by Mahatma Gandhi in 1909, Hind Swaraj? Who wrote Hind Swaraj? Mahatma Gandhi. What was the idea given by the author in that book? Who wrote Hind Swaraj? Write the year also. And what was the idea given by the author in that book? Ab author aap khud bataoge, Mahatma Gandhi. In which year? 1909. What was the idea given by the author? If Indians stopped cooperating British, British rule would automatically come to an end. So this was the idea given by the author in this book. And author, you know it very well, Mahatma Gandhi. Meaning mein aap bataoge, first of all, non-cooperation movement, meaning not to cooperate British. In this movement, Gandhi ji asked Indians not to cooperate British. He wrote book in Swaraj, isi mein likhoge, in 1909. Then he was in South Africa and in that book he wrote, he gave an idea that if Indians stopped cooperating British, British rule would automatically come to an end. Phir aap bata doge, Gandhi ji wanted to make it mass movement and he wanted to join hands with Muslims. He wanted to join hands with Muslims. Maine pehle hi bola hai, he wanted to make it mass movement. That's why he wanted to join hands with Muslims. Hindu and Sikh were against British due to Jallianwala Bagh incident, so they joined Mahatma Gandhi. But Gandhi ji also wanted to join hands with Muslims. Hindu Sikh to unke saath the, but they also wanted to join hands with Muslims. And Muslims were also, in those days, Muslims were also against British. Jaise Hindu and Sikh naraaz the na, due to Jallianwala Bagh incident, Muslims were also against British. Ab Muslims kyun naraaz the? What happened? Turkey got defeated in the First World War and so powers of Khalifa of Turkey, Khalifa spiritual head of Muslims, unka religious head Muslims ka, Turkey got defeated in the First World War and powers of Khalifa were taken by British. Khalifa ki powers kinhone chhin li thi? British ne. He was the spiritual head of Muslims and this was not tolerated by a Muslim community, so they also wanted to launch movement against British. Listen again, meaning sabko pata hai. Then about Hind Swaraj, then Gandhi ji decided to make this movement mass movement. Hindu and Sikh were with Mahatma Gandhi due to Jallianwala Bagh incident. Now Gandhi ji wanted to join hands with Muslims. Muslims were also against British. Reason aapko batana hai, Turkey got defeated. Turkey, Ottoman Empire, Turkey got defeated in the First World War. Powers of Khalifa, K-H-L-I-F-A, Khalifa, spiritual head of Muslims, were taken by British. And this was not tolerated by Muslim community. They decided to launch movement against British. From the Muslims, Ali brothers, Muhammad Ali and Shaukat Ali. Learn the name. From the Muslims, Ali brothers,
अली ब्रदर्स के नेम आपको पता होने चाहिए, मोहम्मद अली एंड शौकत अली डिसाइडेड टू लॉन्च खिलाफत मूवमेंट अगेंस्ट ब्रिटिश। गांधी जी कौन सी मूवमेंट लॉन्च करना चाहते थे? नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। अली ब्रदर्स वांटेड टू लॉन्च खिलाफत मूवमेंट अगेंस्ट ब्रिटिश। उनका रीजन आपको पता है अली ब्रदर्स क्यों लॉन्च करना चाहते थे, मैंने अभी बताया। अली ब्रदर्स आल्सो वांटेड टू ज्वाइन हैंड्स विद महात्मा गांधी। अब इधर से गांधी जी क्या चाहते थे? ज्वाइन हैंड्स विद मुस्लिम्स। ऑन द अदर हैंड मुस्लिम्स आल्सो वांटेड टू ज्वाइन हैंड्स विद महात्मा गांधी। वो भी चाहते थे इधर से, ये भी चाहते थे। बट सम ऑफ द कांग्रेस लीडर्स दे डिडंट वांट टू ज्वाइन हैंड्स विद मुस्लिम्स। वो नहीं चाहते थे कि मुस्लिम्स के साथ हैंड ज्वाइन करो। एंड फॉर दैट अब उसके लिए गांधी जी ने एफर्ट्स किए। क्या क्या किया? फर्स्ट ऑफ ऑल गांधी जी कन्विंस द कांग्रेस लीडर्स इन द फर्स्ट ऑफ ऑल कन्विंस देम इन कलकत्ता सेशन। कलकत्ता सेशन दैट वाज हैपेंड इन सितंबर 1920। फर्स्टली गांधी जी कन्विंस्ड द कांग्रेस लीडर्स बिकॉज कांग्रेस लीडर्स डिडंट वांट टू ज्वाइन हैंड्स विद मुस्लिम्स। So Gandhi ji had to convince them in Calcutta session that was held in September 1920. Here they didn't agree. And then Gandhi ji again convinced the Congress leaders in Nagpur session that was held in December 1920. Again Gandhi ji convinced the Congress leaders in Nagpur session December 1920 and said that there is need to join hands with Muslims. So Congress leaders agreed. Here they agreed, here they didn't agree, here they agreed. And Gandhi ji now joined hands with Muslims. Ab start hogi non-cooperation khilafat movement. Milke launch ki. To naam kya ban gaya? Non-cooperation khilafat movement. Saath mein khilafat word jud gaya inke. Kyunki Ali brothers ki movement saath mein hi aayi. नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट नेम बन गया मूवमेंट का, नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट। अब लर्न दिस क्वेश्चन फॉर मैप वर्क। मैप में पूछा जाता है लोकेट द प्लेस वेयर सेशन ऑफ कांग्रेस सितंबर 1920 वाज हेल्ड। सितंबर सेशन 1920 वाज हेल्ड। अब आपको कलकत्ता बताना है वहां पे। अब इसके लिए आप कैसे लर्न करोगे? कलकत्ता सेशन साथ में एस, सुप्रीम कोर्ट वर्ड लर्न कर लो, सुप्रीम कोर्ट एस सी। आपको याद रहेगा कि कलकत्ता के साथ सितंबर आना है। न्यू दिल्ली वर्ड लर्न कर लो, आपको याद रहेगा नागपुर के साथ दिसंबर आना है। न्यू दिल्ली सुप्रीम कोर्ट, ये दो वर्ड्स लर्न कर लो। तो इससे आपको ये मंथ मिक्स नहीं होंगे। फॉर एग्जाम्पल मैप में आप गलत लोकेट नहीं करोगे ना तो सीधा वन मार्क जाएगा। अगर आप पूछा होगा सितंबर सेशन एंड आप लोकेट करके आगे नागपुर यू विल गेट जीरो। अगर आपको पूछा हुआ दिसंबर सेशन और आप लोकेट करके आगे कलकत्ता यू विल गेट जीरो फॉर दैट। न्यू दिल्ली सुप्रीम कोर्ट वर्ड लर्न रखो, ठीक है? सुप्रीम कोर्ट इज इन न्यू दिल्ली, ऐसे याद रखो। अपने आप याद रहेगा कलकत्ता सेशन के साथ आपका सितंबर है एंड न्यू दिल्ली आपका नागपुर के साथ आपका दिसंबर। लर्न इट, ठीक है? तो फर्स्ट ऑफ ऑल लिसन अगेन, मैंने आपको बताया नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट फर्स्ट ऑफ ऑल मीनिंग, देन हिंसा वराज के बारे में आज मैंने बताया, एंड देन गांधी जी क्या चाहते थे? मास मूवमेंट लॉन्च करना चाहते थे। किसके साथ हैंड ज्वाइन करना चाहते थे? मुस्लिम्स। अब मुस्लिम्स भी नाराज थे ब्रिटिश से। व्हाई मुस्लिम्स वर अगेंस्ट ब्रिटिश? यू नो इट वेरी वेल। टर्की गॉट डिफीटेड, पावर्स ऑफ खलीफा वर टेकन बाय ब्रिटिश आफ्टर द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, एंड मुस्लिम कम्युनिटी जो थी ब्रिटिश से नाराज थी, वॉन्टेड टू लॉन्च मूवमेंट अगेंस्ट ब्रिटिश from the Muslims, Ali brothers. Name of the Ali brothers, Muhammad Ali and Shaukat Ali, wanted to launch Khilafat movement. They also wanted to join hands with Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi also wanted to join hands with Muslims. So some of the Congress leaders, they were not in the favor. They didn't want to join hands with Muslims. Gandhi ji had to convince them firstly in Calcutta session held in September 1920, then in Nagpur session held in December 1920. Gandhi ji had to convince the Congress leaders. Here they agreed. Non-cooperation Khilafat movement, ikatthi okay, non-cooperation Khilafat movement was launched in January
1921 में विच मूवमेंट वॉज लॉन्च्ड, नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट। अगर पेपर में आए नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का ही सिर्फ ईयर पूछा जाए तो दैट इज 1920। अगर पूछा जाए नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट का तो आपने बताना है नॉन कोऑपरेशन जब खिलाफत मूवमेंट दोनों मिलकर लॉन्च हुई तो दैट इज जनवरी 1921। ठीक है, नाउ दिस मूवमेंट वाज लॉन्च्ड बाय महात्मा गांधी एंड अली ब्रदर्स। दे वांटेड टू मेक इट मास मूवमेंट, दैट्स व्हाई गांधी जी एंड शौकत अली टुक द राउंड ऑफ होल ऑफ इंडिया। गांधी जी एंड शौकत अली टुक द राउंड ऑफ होल ऑफ इंडिया, इनकरेज द पीपल टू ज्वाइन दिस मूवमेंट। मैंने पहले ही बोला है गांधी जी वॉन्टेड टू मेक इट मास मूवमेंट, दैट्स वाई विथ शौकत अली ही टुक द राउंड ऑफ होल ऑफ इंडिया, इनकरेज पीपल टू ज्वाइन दिस मूवमेंट। अब व्हाट वर द प्रोग्राम्स ऑफ दिस मूवमेंट, नेक्स्ट प्रोग्राम्स। अब इस मूवमेंट के प्रोग्राम्स क्या थे? फर्स्ट ऑफ ऑल आप बताओगे, इन दिस मूवमेंट गांधी जी आस्क्ड इंडियंस टू बॉयकॉट द ब्रिटिश गुड्स। पॉइंट्स में बता दो, बॉयकॉट ब्रिटिश गुड्स, बॉयकॉट ब्रिटिश इंस्टीट्यूशंस, सरेंडर द टाइटल्स गिवन बाय ब्रिटिश, एंड लिसन अगेन, बॉयकॉट ब्रिटिश गुड्स, बॉयकॉट ब्रिटिश इंस्टीट्यूशंस, सरेंडर द टाइटल्स गिवन बाय ब्रिटिश, बॉयकॉट मिल मेड क्लोथ एंड यूज्ड खादी। खादी यूज करो, मिल मेड क्लोथ को बॉयकॉट करो। So these were the programs of this movement, but Gandhi ji also asked people remain non-violent. उन्होंने कहा non-violent रह के करना है सब कुछ, violent नहीं होना, because he was against violence. ठीक है, तो these were the programs of this movement. You can write in your own way. जो जो आपका दिल करे कि क्या क्या कहा होगा गांधी जी ने, क्या programs थे, boycott करने के लिए बोला British goods को, British institutions को boycott करने के लिए बोला, surrender the titles given by the British, promoted khadi, he asked Indians to use khadi, not milmade cloth. ठीक है, तो इस वे से आप इस मूवमेंट के प्रोग्राम्स बताओगे। नेक्स्ट नेक्स्ट इज विदड्रॉल, विदड्रॉल ऑफ दिस मूवमेंट। अ मूवमेंट लॉन्च हुई, विदड्रॉ भी होगी, ये टॉपिक हम बाद में करेंगे। हाउ पीपल पार्टिसिपेटेड दिस मूवमेंट, हाउ पीपल पार्टिसिपेटेड, इसको बाद में करते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल विदड्रॉल कर लेते हैं। Withdrawal of this movement. First, मैंने बताया non-cooperation movement, meaning के साथ मैंने book का बताया हिंस वराज। कोई भी question paper में आए, depend upon the wish of the examiner, आपको तो सारा topic करना है, meaning then हिंस वराज के बारे में, how this movement became mass movement, कैसे mass movement बनी, Muslims के साथ कैसे कैसे किन किन problems में गांधी जी गए और कैसे उन्होंने Congress leaders को convince करके Muslims को के साथ हैंड ज्वाइन किया, व्हाई मुस्लिम्स ज्वाइन दिस मूवमेंट, यू शुड नो द रीजन, मुस्लिम्स क्यों आए थे इस मूवमेंट में, उनके लीडर्स के नाम क्या थे, अभी मैंने सब कुछ बोल दिया, यू हैव टू लर्न, ये सारा आपको लर्न करना है। और बाद में इकट्ठी मूवमेंट कब लॉन्च हुई, नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट, जनवरी 1921, यू हैव टू लर्न ऑल दीज। क्या आता है पेपर में नहीं पता, ठीक है, बाकी आपको नोट आए तो आप इसको कैसे भी करके मिक्स करके लिख सकते हो। फिर मीनिंग प्रोग्राम्स, प्रोग्राम्स आपको अभी मैंने बोले हैं क्या क्या प्रोग्राम्स थे इस मूवमेंट के। नेक्स्ट विदड्रॉल, विदड्रॉल ऑफ नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, विदड्रॉल, क्विट कर ली गांधी जी ने, कॉल बैक कर ली ये मूवमेंट, वापस ले ली ये मूवमेंट, गांधी जी कॉल बैक दिस मूवमेंट। विदड्रॉल का मतलब होता है वापस लेना, क्विट करना, ठीक है, क्विट कर ली, कब क्विट की, फेब्रुअरी, you have to learn February 1922. Launch कब हुई, launch कब हुई थी ये movement, January 1921, और withdrawal कब होगी, Feb 1922 में this movement was called back by Mahatma Gandhi. Launch कब हुई थी, January 1921, call back कब हुई, February 1922. Learn it. Withdrawal of non-cooperation khilafat movement. Withdraw कर ली, quit कर ली, heading बनेगा withdrawal of non-cooperation movement. अब इसमें आप लिखोगे, आप इसको bracket में लिख दो, year and month.
ईयर एंड मंथ आप ब्रैकेट में लिख दो साथ में, 141 मार्क क्वेश्चन। अब इसको करना कैसे, विथड्रॉल ऑफ नॉन कॉपरेशन, खिलाफत मूवमेंट, इधर आप बताओ। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पे याद रखना है चोरी चोरा नेम, ठीक है, उत्तर प्रदेश का विलेज है। मैं पहले बता देती हूँ आपको, एक तो ईयर लर्न करना है, मंथ लर्न करना है, चोरी चोरा विलेज लर्न करना है, उत्तर प्रदेश में है, गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। चोरी चोरा विलेज का नाम है, अभी भी है, उत्तर प्रदेश गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ, पीपल टर्न वायलेंट एंड दे अटैक द पुलिस स्टेशन, सेट इट ऑन फायर। चलो अब मैं बोलती हूँ इसको, इन फेब 1922 People turned violent at Chori Chora village in Uttar Pradesh in Gorakhpur district in February 19, वैसे 5 Feb है, depend upon your wish, learn करना है कि नहीं, रहने दो बेशक date, in February 1922 में what happened, people turned violent एट चोरी चोरा विलेज इन उत्तर प्रदेश इन गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट, गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट स्टेट कौन सी है, उत्तर प्रदेश, पीपल टर्न्ड वायलेंट, दे अटैक द पुलिस स्टेशन एंड सेट इट ऑन फायर, उन्होंने पुलिस स्टेशन पे अटैक किया एंड सेट इट ऑन फायर, 22 पुलिसमैन लॉस्ट देयर लाइफ इन दिस इंसिडेंट, 22 पुलिसमैन की डेथ हुई थी, दो देवर ब्रिटिश बट गांधी जी वाज शॉट, 22 पुलिसमैन लॉस देयर लाइफ इन दिस एंड गांधी जी वाज शॉट, दो देवर ब्रिटिश बट गांधी जी वाज शॉट। एंड यहाँ पे आपको याद रखना है 22 पुलिसमैन और ईयर भी क्या है 1922, एक तो ईयर भी 1922 है और 22 ही पुलिसमैन है, ठीक है। अब आपको ये याद रखना चाहिए कैसे भी करके, 1922 एंड ईयर भी, ईयर 1922 है, पुलिसमैन कितने हैं 22। पीपल टर्न्ड वायलेंट एट चोरी चोरा विलेज इन उत्तर प्रदेश गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट, हियर पीपल टर्न्ड वायलेंट एंड दे अटैक्ड द पुलिस स्टेशन, सेट इट ऑन फायर एंड 22 पुलिसमैन, 1922 ईयर है, 22 पुलिसमैन लॉस्ट देयर लाइफ, दो दे वर ब्रिटिश बट गांधी जी वाज शॉट बिकॉज ही वाज अगेंस्ट वायलेंस एंड ही डिसाइडेड टू कॉल बैक। अब उन्होंने क्या डिसीजन लिया, कॉल बैक नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, उन्होंने कहा वो अपनी नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को वापस लेंगे, ही डिसाइडेड टू कॉल बैक हिज नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। तो ये आपका विड्रॉल का, ठीक है, विड्रॉल ऑफ दिस मूवमेंट, पीपल टर्न्ड वायलेंट एट चोरी चोरा विलेज इन उत्तर प्रदेश इन गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट, दैट अटैक द पुलिस स्टेशन, सेट इट ऑन फायर, 22 पुलिसमैन लॉस्ट देयर लाइव्स, दो दे वर ब्रिटिश, गांधी जी वाज शॉट, ही डिसाइडेड टू कॉल बैक दिस मूवमेंट, दो ही कॉल बैक दिस मूवमेंट इन ऑन पोगे इन फरवरी 1922, उन्होंने इस मूवमेंट को वापस ले लिया। ये मूवमेंट लॉन्च कब हुई थी, जनवरी 1921 में, एंड कॉल बैक कब हो गई, फरवरी 1922। सो दिस इज अबाउट विड्रॉल ऑफ द मूवमेंट। अब एक यहाँ पे गड़बड़ हुई, अली ब्रदर्स वर एक्टिव पार्टिसिपेंट्स ऑफ दिस मूवमेंट, खिलाफत मूवमेंट, क्योंकि अली ब्रदर्स ने लॉन्च की थी साथ में मिलके, शौकत अली टुक द राउंड ऑफ कॉल ऑफ इंडिया विद महात्मा गांधी टू इनकरेज द पीपल टू ज्वाइन दिस मूवमेंट, बट यहाँ पे क्या हुआ, गांधी जी कॉल्ड बैक दिस मूवमेंट, व्हेन गांधी जी हैड विथड्रॉन दिस मूवमेंट, जब गांधी जी ने इस मूवमेंट को विथड्रॉन किया, ही डिडंट कंसल्ट विद अली ब्रदर्स, ही डिडंट कंसल्ट विद मुस्लिम्स, उनके साथ कोई कंसल्ट नहीं किया एंड कॉल्ड बैक दिस मूवमेंट, सो दैट्स व्हाई फीलिंग जो एलिनेशन केम अमंग द मुस्लिम्स एंड नेक्स्ट टाइम दे डिडंट ज्वाइन द मूवमेंट लॉन्च बाय महात्मा गांधी। ये आपको बताने की जरूरत नहीं है, नॉलेज के लिए याद रखो, गांधी जी कॉल बैक दिस मूवमेंट विदाउट कंसल्टिंग मुस्लिम्स हु वर द एक्टिव पार्टिसिपेंट्स एंड दैट्स व्हाई दे डिडंट ज्वाइन द नेक्स्ट मूवमेंट, सिविल इसमें मुस्लिम्स नहीं आए थे, जो नेक्स्ट मूवमेंट गांधी जी ने लॉन्च करनी है ना, मुस्लिम्स डिडंट ज्वाइन दैट मूवमेंट बिकॉज फीलिंग्स ऑफ एलिनेशन केम अमंग मुस्लिम्स, एलिनेशन होता है कट ऑफ होके रहने की फीलिंग्स आ चुकी थी उनके मनों में कि कांग्रेस हिंदुओं की कमेटी है, उनके लिए कुछ नहीं करेगी, दैट्स व्हाई उन्होंने नेक्स्ट मूवमेंट में गांधी जी के साथ हैंड ज्वाइन नहीं किए। सो दिस इज अबाउट नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट, ठीक है।
अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम है, मीनिंग मीनिंग के साथ ही बुक आ जानी है, प्रोग्राम्स प्रोग्राम्स में ही मैंने आपको कितना मीनिंग में ही मैंने कितना कुछ बता दिया, कैसे कैसे मुस्लिम्स आए, कैसे वुमेन मास मूवमेंट बनी, हाउ गांधी जी कन्विंस्ड कांग्रेस लीडर्स, वेयर ही कन्विंस्ड, वेयर दे एग्रीड, ठीक है, सब आपको बताना चाहिए और मुझे लगता है आ भी गया होगा। फिर कौन सी मूवमेंट इकट्ठे लॉन्च हुई, नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट कब हुई, जनवरी 1921, व्हाट वर द प्रोग्राम्स, कैसे कैसे गांधी जी एंड शौकत अली ने राउंड लिया, क्या प्रोग्राम्स थे इस मूवमेंट के, ठीक है, आपको ये सब कुछ पता होना चाहिए, क्यों विदड्रॉ कर ली, व्हाट वाज द रीजन व्हाई गांधी जी, ये 3 मार्क्स में क्वेश्चन आता होता है, व्हाई गांधी जी कॉल्ड बैक नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट वापस क्यों ली थी, व्हाट वर द कॉजेस ऑफ द विदड्रॉल ऑफ दिस मूवमेंट, 3 नंबर में आता होता है, ठीक है। नेक्स्ट, अब आपका कुछ टॉपिक आ गया, हाउ पीपल पार्टिसिपेटेड नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, हाउ पीपल पार्टिसिपेटेड नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, लोगों ने इस मूवमेंट को कैसे, लोगों ने कैसे कैसे पार्टिसिपेट किया, पीपल ऑफ डिफरेंट सोशल ग्रुप्स पार्टिसिपेटेड दिस मूवमेंट। तो इसमें ना 4 टॉपिक्स हैं, ठीक है, 4 क्वेश्चंस बनेंगे इसके, हाउ पीपल ऑफ डिफरेंट सोशल ग्रुप्स पार्टिसिपेटेड द नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, नॉन कोऑपरेशन को डिफरेंट ग्रुप्स के लोगों ने कैसे ज्वाइन किया, यहाँ पे 4 टॉपिक्स हैं। 4 टॉपिक्स करने के बाद आपका टोटल नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का टॉपिक खत्म हो जाएगा, उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक्स करेंगे, अभी नॉन कोऑपरेशन ही कर रहे हैं। अब आ गया फर्स्ट, मैं पहले 4 के 4 टॉपिक्स बताती हूँ, मूवमेंट इन टाउन्स, ठीक है, नेक्स्ट मूवमेंट इन कंट्री साइड, नेक्स्ट मूवमेंट इन प्लांटेशन एरियाज, नेक्स्ट मूवमेंट इन ट्राइबल एरियाज, ये 4 टॉपिक हैं, चारों पेपर में क्वेश्चन बन के आते हैं, 5-5 नंबर के भी दे देते हैं, 1 मार्क भी बीच में से सिलेक्ट कर लेते हैं, 3 मार्क्स के भी बना के देते हैं, ठीक है, वो पीपल ऑफ डिफरेंट सोशल ग्रुप्स पार्टिसिपेटेड दिस मूवमेंट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल फर्स्ट टॉपिक मूवमेंट इन टाउन्स, आप हेडिंग बनाओगे मूवमेंट इन टाउन्स, हाउ पीपल ऑफ डिफरेंट सोशल ग्रुप्स ज्वाइन दिस मूवमेंट, ये तो मेन क्वेश्चन है ना, इसके आगे चार पार्ट्स हैं। तो फर्स्ट इज मूवमेंट इन टाउन्स, अब इसमें आप एक और क्वेश्चन लिखोगे जो कि बोर्ड में बार बार आता है, पीपल ऑफ टाउन्स नॉन, ऐसे लिखो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, मूवमेंट इन टाउन्स के साथ आप एक क्वेश्चन लिख लो, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट वाज स्प्रेड इन टाउन्स बट आफ्टर फ्यू मंथ्स स्लोड डाउन, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट स्प्रेड इन टाउन्स बट आफ्टर फ्यू मंथ्स स्लोड डाउन, SLOWED, स्लोड डाउन, व्हाई, मीनिंग क्या इस क्वेश्चन का, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट टाउन्स में स्प्रेड हुई बट फ्यू मंथ्स के बाद स्लो डाउन हो गई, ऐसा क्यों, इस क्वेश्चन को आपको ऐसे लिखना है, ठीक है, एंड हेडिंग बनेगा मूवमेंट इन टाउन्स, इसमें एक क्वेश्चन बना लो, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट स्प्रेड इन टाउन्स बट आफ्टर फ्यू मंथ्स स्लोड डाउन, व्हाई, अब इसमें आप बताओगे पीपल ऑफ द टाउन्स वर एक्टिव पार्टिसिपेंट्स ऑफ दिस मूवमेंट, टाउन्स के लोग जो थे ना, दे वर द एक्टिव पार्टिसिपेंट्स ऑफ दिस मूवमेंट, दे बर्नड ब्रिटिश गुड्स इन हीप, आपको प्रोग्राम्स में जो जो पॉइंट लिखे हैं राइट से, दे बर्नड द ब्रिटिश गुड्स इन हीप, दे बॉयकॉटेड द मिलमेड क्लोथ एंड स्टार्टेड यूजिंग खादी, खादी यूज करना शुरू किया, मिलमेड क्लोथ का बॉयकॉट कर दिया, teacher, they boycotted the British institutions, teachers, doctors, students left the British institutions, बच्चे स्कूल छोड़ के घर बैठ गए, टीचर स्कूल छोड़ के घर बैठ गए, they boycotted the British institutions, but आप अब आप next line लिखोगे इसमें, ये सारे points लिखने के बाद अब इस point को नंबर नहीं देना, ऐसे ही इतना, बट आफ्टर फ्यू मंथ्स दिस मूवमेंट गोट स्लोड डाउन, आफ्टर फ्यू मंथ्स दिस मूवमेंट स्लोड डाउन इन द टाउन्स, अब आप फिर हेडिंग पॉइंट्स बनाओगे, आफ्टर फ्यू मंथ्स दिस मूवमेंट स्लोड डाउन इन द टाउन्स,
अब फिर आप कॉजेस बताओगे क्यों स्लो डाउन हुई थी. फर्स्ट, देयर वर नो इंडियन इंस्टीट्यूशंस एंड पीपल हैड टू ज्वाइन ब्रिटिश इंस्टीट्यूशंस अगेन. अब इंडियन इंस्टीट्यूशंस ही नहीं थे तो पीपल हैड टू ज्वाइन ब्रिटिश इंस्टीट्यूशंस अगेन. नेक्स्ट आप बता दोगे खादी वाज एक्सपेंसिव एंड पीपल हैड टू बाय मिल मेड क्लोथ अगेन. खादी एक्सपेंसिव थी अंडर ब्रिटिश, इंडियंस वर वेरी पुअर, दे कुडंट अफोर्ड खादी, खादी अफोर्ड ही नहीं कर पाए, दे हैड टू बाय मिल मेड क्लोथ अगेन, दोबारा मिल मेड क्लोथ खरीदने पड़े. अब अपने आप सोचो जिस जिस चीज का बाइकॉट किया वही फिर दोबारा फॉलो कर रहे हैं. ड्यू टू दीज रीजन दिस मूवमेंट गोट स्लोड डाउन. यही रीजन थे ये मूवमेंट स्लो डाउन हो गई क्योंकि इंडियन पहले तो इंस्टीट्यूशंस का बाइकॉट किया, वहां पे इंडियन इंस्टीट्यूशंस ही नहीं थे. ठीक है, तो पीपल हैड टू ज्वाइन ब्रिटिश इंस्टीट्यूशंस अगेन. कितनी देर बच्चे घरों में बैठे रहते, कितनी देर टीचर्स घरों में बैठे रहते, दे हैड टू ज्वाइन ब्रिटिश इंस्टीट्यूशंस अगेन. नेक्स्ट, खादी, खादी वॉज एक्सपेंसिव एंड अंडर ब्रिटिश इंडियंस वर वेरी पुअर, दे कुडंट अफोर्ड खादी, दे हैड टू बाय मिलमेड क्लोथ अगेन. मिलमेड क्लोथ वॉज चीप एज कम्पेयर टू खादी. तो ड्यू टू दीज रीजंस फिर इंडियन गुड्स को प्रमोट किया गया, इंडियन ब्रिटिश गुड्स को प्रमोट किया गया, ब्रिटिश इंस्टीट्यूशंस को प्रमोट किया गया, तो दिस मूवमेंट गुड स्लोड डाउन. अब कल जो करवाना है आप नोट डाउन करके रख लो, व्हाई पीपल ऑफ मद्रास प्रेसिडेंसी डिडंट ज्वाइन दिस मूवमेंट. मद्रास प्रेसिडेंसी के लोगों ने इस मूवमेंट को ज्वाइन क्यों नहीं किया. ठीक है, वी विल डू दिस टॉपिक ऑन टुमारो. Why people of Madras Presidency, note down the topic student, why people of Madras Presidency